ये देखो जी त्रिमकेश्वर में हम आए हैं। ये बता रहे हैं कि खांसी की दवाई है। खांसी की दवाई है ना ये? हाँ, खांसी की दवाई। हाँ ये देखो बना के खाता है, पाउडर बना के गर्म पानी के साथ खाएगा इसको। गरम पानी में खाता है, दूध में खाता है, लाल बच्चे का। तो कैसे लगाया आपने ये? कितने का? जंगल से आता है ये देखो ये त्रिमकेश्वर में खांसी का इलाज। जय श्री राम, जय शंकर।